अस्सलाम एवरीवन। आज के जो माई टेलीनॉर ऐप के 5 क्वेश्चंस हैं उनके आंसर्स के साथ वीडियो रहती है। आपको पता है कि माई टेलीनॉर ऐप में डेली 5 क्वेश्चंस आते हैं जिनके आंसर देख के आप 150 MB हासिल कर सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है मोबाइल। क्वेश्चन आप लोग रीड कर लें और इसका आंसर है मोबाइल। सेकंड क्वेश्चन का आंसर है स्टेटफुल। ठीक है, व्हाट इज़ द टाइप ऑफ नेटवर्क लेयर फायरवॉल, तो इसका आंसर है स्टेटफुल। थर्ड क्वेश्चन का आंसर है वायरस। आप देखेंगे कि इन्होंने जो साथ एक पिक्चर दी होती है उसमें भी एक हिंट होता है आंसर का, लेकिन आप लोगों को सही आंसर पता होने चाहिए। फोर्थ क्वेश्चन का आंसर है निक नेम, क्योंकि अगर एक भी आंसर गलत हो जाएगा तो आपके MBs वेस्ट जाएंगे, आपको MBs नहीं मिलेंगे। लास्ट क्वेश्चन का आंसर है फॉर सिक्योरिटी। तो थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग द वीडियो। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, कमेंट करें और अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।